वालेकुम वरम तीन सवाल फ्लोट स्विच के कनेक्शन किस तरह होते हैं अगर टैंकी फुल हो जाती है फ्लोट स्विच लगने के बाद ऑटो पर टैंकी फुल हो जाती है और मोटर को डायरेक्ट चलाना पड़े तो उसके कनेक्शन किस तरह होते हैं और तीसरा जो फ्लोर स्विच के अंदर जो हम कनेक्शन लेके जाएंगे वो न्यूट्रल लेके जाएं या फेस लेके जाएं कौन सा बेहतर रहेगा तीनों सवालों के जवाब इन बड़े आसान तरीके से आपको समझाएंगे सबसे पहले आपने देखा है पीछे पैनल बोर्ड से तारें आती हैं यहाँ पे हम एक स्विच लगाते हैं किसी भी जगह पे मोटर लगी होती है साथ में एक स्विच लगाते हैं जिसमें न्यूट्रल फेस इन होता है और न्यूट्रल फेस ही आउट होता है जो आगे सीधा मोटर में चला जाता है जैसे ही बटन को ऑन करते हैं मोटर चलती है बटन को बंद करते हैं मोटर बंद हो जाती है ये हो गया डायरेक्ट सिस्टम।, सिस्टम इसी तरह अब इसको हमने फ्लोर स्विच करना है जैसे वाटर टैंक के अंदर फ्लोर स्विच है तो फ्लोर स्विच में क्या करना है इधर से ये जो तार आ रही है फेस फेस मोटर के अंदर लगे रहने देना है जो न्यूटल है न्यूटल को क्या करना है न्यूटल को कर देना है यहाँ से ए, कट ऑफ ठीक है ये जो न्यूटल है इसको सीधा लेके जाना है फ्लोर स्विच के अंदर फ्लोर स्विच के अंदर आ गया फिर फ्लोर स्विच से लेके ये सीधा मोटर में लेके आना है इस तरह क्या होगा पहले यहाँ से न्यूट्रल फेस डायरेक्ट इसको यहाँ पे मिल रहा था मोटर चल रही थी अब फेस यहाँ पे आ रहा है न्यूट्रल जो है वो जा रहा है फ्लोर स्विच के अंदर फ्लोट स्विच जो होता है वो फ्लोट के अंदर एक स्विच होता है ऑन ऑफ स्विच होता है जो उसके अंदर जो बॉल होती है जैसे वो नीचे होता है बॉल उसके साथ टच होती है बटन ऑन हो जाता है तो जैसे ही पानी डाउन होगा तो वो बटन ऑन हो जाएगा जिससे जो करंट यहाँ पे रुका हुआ था वो ट्रांसफ़र हो के मोटर तक पहुँचेगा मोटर चल जाएगी जैसे ही टैंकी फिल होती है वो फ्लोर स्विच वापसी ऊपर होता है वो बाल जो बटन के साथ टच हुई थी वो वापस हट जाती है तो यहाँ से बटन जो है ना वो बंद हो जाता है जिसकी वजह से सप्लाई यहाँ की रुक जाती है मोटर रुक जाती है ये हो गया ऑटोमेटिक सिस्टम इसी तरह जो फ्लोर स्विच है फ्लोर स्विच के अंदर न्यूट्रल ही लेके जाना बेहतर है वैसे तो अल्लाह ना करे कभी कभार ऐसा होता है अगर फ्लोर स्विच किसी वजह से शॉर्ट हो जाता है कोई इशू होता है तो अर्थ की वजह से जब न्यूट्रल हम लेके जाएंगे तो न्यूट्रल की वजह से आपको पानी में करंट नहीं मिलेगा पानी जो है ना उसमें शॉर्टेज नहीं आएगी अगर इसी जगह पे हमने फेस लेके जाना है तो खुदा खास्ता कभी कभार फ्लोर स्विच खराब हो जाता है या बाजू का फ्लोर स्विच ब्रेक हो जाता है लीक हो जाता है उसके अंदर पानी चला जाता है तो वो करंट जो है ना पूरे पानी में फिर जहाँ से भी आप पानी इस्तेमाल करोगे तो पानी के अंदर करंट रहेगा इसलिए सबसे ज़्यादा बेहतर है चेक करके फ्लोर स्विच के अंदर जो है ना न्यूडल को लेके जाना इसी तरह ज़्यादा बेहतर अब जो तीसरा सवाल है हमने इसको डायरेक्ट कैसे चलाना है अगे टैंकी फिल हो गई है अब टैंकी फ्लोर स्विच से ऑन ऑफ हो रही है ऑटो पे अब हमने इसको डायरेक्ट कैसे चलाना है डायरेक्ट चलाने का सबसे आसान तरीका है हमारा जो कनेक्शन है इसको थोड़ा सा मैं चेंज कर देता हूँ जैसे ही ये हमारा कनेक्शन सीधा फ्लोर स्विच के अंदर जा रहा है इसको फ्लोर स्विच के अंदर ही जाने देना इसी तरह बस करना क्या है इससे एक तार किसी भी जगह पे जहाँ से आपको इजी नज़र है वहाँ से ले लेनी है और उसके साथ एक बटन जैसे सिंगल वे का एक बटन होता है उसके अंदर लगा देनी है फिर उस बटन में से तार निकाल के ये न्यूट्रल वाली जगह पे, फेस वाली जगह पे नहीं न्यूट्रल जो करंट हमें यहाँ से फ्लोर स्विच से आ रहा था उसी जगह पे, ये जो है इन एक साइड पे हो गया आउट जो इधर से जो तार इसमें मोटर में आ रही है उसी के साथ हमने इसको लगा देना है अब क्या होगा फ्लोर फ्लोर स्विच ने मोटर को ऑटो पे बंद किया हुआ है अभी हमें पानी को डायरेक्ट चाहिए तो यही करंट हम बटन ऑन करके इधर से सीधा यहाँ से दे सकते हैं तो इस तरह मोटर आप डायरेक्ट चला सकते हैं ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन तो उम्मीद है वीडियो अच्छी तो लगी शेर की माजरत रमजान शरीफ था रोजे भी थे और तो बस मसरूफियात होती है जिसकी वजह से लेट हो जाता हूँ अब कोशिश करूंगा कि जितना जल्दी हो सके आपके सवालों के जवाब दिया करूँ तो ये आसान तरीके से मैंने आपको समझा दी है उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें ताकि इस तरह के कुछ मसाइल में अगर कोई परेशानी में है तो उनको भी इसका हल मिल सके तो मिलते हैं इस तरह की नई और मालूमाती वीडियो में अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल अल्लाह हाफिज़